वेलकम बैक टू माई चैनल बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स से खुश आमदीद। नाजरीन, आज मैं आपको हिचकी का बेहतरीन इलाज बताऊंगी। जिन लोगों को खाना खाते ही या पानी पीते ही बहुत ज़्यादा हिचकी आने लग जाती है, तो ये मैदे की खुश्की की वजह से ऐसा होता है। मैदे की खुश्की को ख़त्म करने के लिए आपने क्या करना है कि नारियल के बाल लेने हैं। ये नारियल के बाल हैं जो कि ऊपर के होते हैं, ये छोटे छोटे बाल आप देख रहे हैं, इनको आपने तोड़ लेना है। तोड़ने के बाद आपने किसी कढ़ाई में डालकर इनको जला लेना है। जब ये बाल जल जाएं तो एक नारियल आपके लिए काफ़ी है, ठीक है। ये नारियल इतना सा काफ़ी है। आप इसके बालों को निकाल कर अच्छे तरीके से और इनको जला लीजिएगा। जब ये जल जाएं, बिल्कुल कोयला हो जाए, तो आपने इनको महफूज कर लेना है छान कर। जब ये छान कर आप महफूज करेंगे तो जो मरीज़ है जिसको हिचकी बहुत ज़्यादा आ रही है, आपने फ़ौरन जो है 2 चुटकी मरीज़ के मुंह में डालें, ऊपर से पानी पिला देना है। उसी वक्त ये जो है हिचकी रुक जाएगी। आप खुद आजमा के देखिएगा। ये इतना मुफीद नुस्खा है जो मैंने आज आपको बताया है, और बहुत ही आसान है और कोई मुश्किल काम नहीं। आप इस पाउडर को बनाकर रख सकते हैं, ये ख़राब होने वाला नहीं है कि ये सालों साल आपका पाउडर चलेगा। तो क्योंकि नारियल जो है ये हमारे लिए बहुत कीमती है, हमारे बालों के लिए, हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। हम इसको जो है कचरा समझकर फेंक देते हैं, मगर ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा कीमती है। आज वो आपकी हिचकी ख़त्म होगी, इन बालों की वजह से होगी। और जब आपकी हिचकी ख़त्म हो जाए तो आपने वीडियो अपने तक नहीं रखनी, दूसरे लोगों को मेरी वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि वो भी जो है इसको बनाकर इसी तरह इस्तेमाल करें, तो उनके भी ये परेशानी ख़त्म हो जाएगी। छोटे बड़े सब इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। एक हफ़्ता लाजमी खिलाइएगा ताकि हमेशा के लिए जो है आपकी हिचकी ख़त्म हो जाए। जो मैदे की खुश्की है वो ख़त्म हो जाएगी, आपको हिचकी नहीं आएगी। पानी पीते हैं, खाना खाते हैं, जो भी आप चीज़ खाते हैं, अगर आपको हिचकी आ रही है तो इसके इस्तेमाल करने से आपको हिचकी बिल्कुल नहीं आएगी। आप ये ज़रूर अमल करना है, और ये रेमेडी आपको मायूस नहीं करेगी। अगर आप कोई नुस्खा नहीं बना सकते, असली दवाई आपको नहीं मिल पा रही, तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर ऑर्डर करें और फेसबुक अकाउंट पे विज़िट करें। अगर आप टिकटॉक पे वॉच कर रहे हैं, तो टिकटॉक पे मेरा अकाउंट फॉलो करें बाजी परवीन के नाम से। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ताकि हर आने वाली वीडियो आप लोगों को सबसे पहले देखने को मिले। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो बहुत शुक्रिया, आपने मेरी वीडियो को देखा सुना जी। अपना ख्याल रखिएगा। इंशाअल्लाह ताला फिर मिलते हैं ऐसे ही मालूमाती वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।